खोल। अच्छा तुमने मिल रहा अरे रख दो ये फुका बैठे जी पुराना है जी, इसका ये पानी वानी का थोड़ा सा ये पानी की वजह से हो गया। नहीं पता है आगे आज के लिए क्या करना है कोई दिक्कत ना हो तुम जो बताएगी वो लेकर आइए। आज देखिए मैं क्या बना रखा था डब डब डब। वो बात